मेरे दोस्त ने मेरे सिंगल होने का मजाक उड़ाया। अब मैं उसकी गर्लफ्रेंड की तस्वीर यहाँ पर बनाने वाला हूँ। चौकिया मत, उसकी गर्लफ्रेंड बंदर नहीं है। अभी रुको, जब ये बनकर तैयार होगी तो बहुत ज्यादा शानदार दिखने वाली है। पर उससे पहले, वह जानने से पहले, अगर मेरी तरह आप भी अपने माता पिता से सबसे ज्यादा प्यार करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में उनके लिए लिख दीजिए आई लव यू मम्मी पापा। काफी मेहनत हो गई और अब यह बनकर तैयार हो गई है। क्यों शानदार है ना, कुछ भी कहो, पर उसकी गर्लफ्रेंड सुंदर तो है। कमेंट में आप लोग बताओ कि आप लोग सिंगल हो या मैरिड हो, और अगर मेरी ड्राइंग अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना।